नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो आँखें दोज़ख में नहीं जाएंगी। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतना करम, वो दो आँखें कौन सी हैं? फरमाया, एक वो जो अल्लाह की राह में रात जागती रही, किसी सरहद पर पहरा दिया, कोई ड्यूटी की, कोई खिदमत की, राह खुदा में जो आँखें बेदार रही राह खुदा में, दोज़ख में नहीं जाएंगी। और दूसरा फरमाया, जो रब की याद में रो पड़ी।